हेलो गाइस, वेलकम बैक विद अनदर वीडियो। तो आज हमारे पास मारुति सुजुकी वैगनर लेटेस्ट वेरिएंट है। इस गाड़ी में कस्टमर का कंसेंट है कि जैसे गाड़ी रफ रोड पे जा रही है ना तो आवाज़ कर रही है एक साइड। तो मैंने गाड़ी स्टार्ट कर रखी है और ट्रायल देके आपको दिखाने वाला हूँ। और वीडियो स्टार्ट होने से पहले अपने जिसने भी अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लो और सपोर्ट दिखाओ। चलो गाइस, मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ और इसको ट्रायल के लिए लेके जाता हूँ। तो देख सकते हो जैसे गाड़ी हमने वर्कशॉप से बाहर निकाल ली है और गाड़ी की ट्रायल लेकर आपको दिखा रहा हूँ। और ये देखो, अगर आपको आवाज़ सुन पा रही हो तो आप सुनना। लेफ्ट में सवार आई थिंक आवाज़ आ रही होगी वीडियो में और पता नहीं आ रही, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ आपको सुनाने की। जो लेफ्ट साइड का जो व्हील है ना उसमें आवाज़ आ रही है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, आगे रफ रोड थोड़ा आने वाला है, उसमें एक बार और चला के दिखा देता हूँ। और गाड़ी को हम वर्कशॉप पे ले जाएंगे, फिर चेक करके फिर इंस्पेक्शन करेंगे लेफ्ट साइड में कहाँ से आवाज़ आ रही है। ये देखो कुछ इस तरह की आ रही है, जैसे कुछ बैठ रहा हो नीचे सस्पेंशन में या फिर कुछ कटा हुआ है। देख सकते हो आगे रफ रोड है। वीडियो में आवाज़ आ रही होगी, तो चलो मैं चेकआउट कराता हूँ लिफ्ट पे लगा के गाड़ी की क्या कंडीशन है। तो चलो अब ले चलते हैं इसको वर्कशॉप में। ठीक है भाई। सो दोस्तों देख सकते हो गाड़ी हम वर्कशॉप में ले आए और गाड़ी पे हमारे मैकेनिक लगा रहे लिफ्ट और आपको दिखाते हैं गाड़ी उठा के लिफ्ट के ऊपर। तो क्या कुछ ख़राब है आपको हम दिखा देते हैं वीडियो में। हमारे पास ऐसा बिल्कुल भी काम नहीं मिलता है। कई बार कई केसेस में क्या होता है, कोई एक पार्ट ख़राब होने के चक्कर में एजेंसी काफ़ी चीज़ चेंज कर देती है, लेकिन हम ऐसा कुछ भी नहीं करते। हम अपनी वीडियो में भी क्लियरिटी आपको दिखाते हैं कि क्या पार्ट ख़राब है, सिर्फ उसी पार्ट पे हम काम करते हैं और कस्टमर का बेहतरीन काम करके देते हैं। कम खर्चे में बेहतर काम करके देते हैं। अननेसेसरी काम हम कुछ भी नहीं करते हैं। तो आई थिंक आप लोगों को प्यार इसी वजह से बना हुआ है और ऐसे ही प्यार और सपोर्ट आगे के लिए बना रहेगा। तो आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियो में लेके आता रहूँगा। आई थिंक आपका प्यार ऐसा बना रहे। और इंस्टाग्राम पे भी अपना प्यार दिखाओ। मेरा पेज है om/.motors के नाम पे, उस पर भी जाके आप फॉलो कर सकते हो। छोटी छोटी क्लिप्स आप लोगों के लिए मैं वहाँ लेके आता रहता हूँ। सो गाइस, गाड़ी लिफ्ट उठा रही है। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से गाड़ी का सस्पेंशन नीचे की साइड से दिखता है। तो हम अभी सस्पेंशन इसका चेक कर रहे हैं और मैं प्रॉब्लम आपको दिखा देता हूँ। हमने प्रॉब्लम फाइंड आउट कर ली है, दिखा देता हूँ आपको। आई थिंक वीडियो में ज़रूर क्लियर कराऊंगा मैं। ये देख सकते हो कुछ इस तरीके का बुश होता है आर्म के पीछे की साइड, ये कटा हुआ। आप देख सकते हो कितनी प्ले है इस बुश में। ये आर्म एक पार्ट होता है पूरा। एजेंसी में सिर्फ आपको कंप्लीट आर्म चेंज करते हैं, लेकिन मैं कोशिश करूँगा मार्केट में अगर ये बुश अवेलेबल हो गया तो बुश ही चेंज करूँगा। तो गाइज आप पहले इसको दिखाता हूँ क्या कुछ फिटिंग हम खोलते हैं। इस सस्पेंशन आर्म खोलना पड़ेगा, उसके बाद हम प्रेस पे इसको फिटिंग कराएंगे। तो चलो भैया इसकी फिटिंग खोल लेते हैं हम। हाँ, इसका कवर भी टूटा हुआ है, इसको भी सेट करेंगे। अगर कस्टमर से पूछेंगे चेंज के लिए कहते तो चेंज कराएंगे इसको। तो टायर हमने खोल लिया है और जो इसके आर्म की फिटिंग है वो कर लेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ एक डिबरी है, इस डिबरी को खोल लेंगे और एक बोल्ट यहाँ है और एक बोल्ट वहाँ है। ये तीन बोल्ट कनेक्ट होते हैं। इसको खोलने के बाद आराम हमारा नीचे की साइड आ जाएगा। तो ये आ चुका है हमारा आर्म। इसकी कंडीशन हम चेक करते हैं, दिखाता हूँ। ये बाल जॉइंट तो इसका ठीक है। बुश की हालत देखो आप, बिल्कुल ही कटा हुआ है। तो कोशिश करते हैं बुश अवेलेबल हो जाता है तो कस्टमर के कुछ खर्चे बच जाएंगे, कुछ पैसे बच जाएंगे। तो ये हालत थी, इसी वजह से क्या था लेफ़्ट साइड में आवाज़ आ रही थी। तो गाइस आप देख सकते हो हमने जो इसका बुश है वो आप मार्केट से मंगा के और फिटिंग करा दिया है। प्रेस पे इसको फिटिंग कराया है
जो इसका पुराना बुश था उसकी हालत मैंने आपको दिखाई थी, बहुत ही बुरी हालत थी। तो इसको हमने फिटिंग करा दिया है और आप आर्म देख सकते हो, आर्म वही है पुराना है, हमने आर्म रिप्लेस नहीं किया है, सिर्फ इसका बुश फिटिंग करा है और अब इसकी फ़िटिंग कर रहे हैं। चलो भाई। तो गाइस आप देख सकते हो जो नट इधर से खोला था और इस साइड से खोला था, दोनों फिक्स कर दिए। जहाँ की डिबरी रह रही है डिबरी लगा देते हैं। और लाइट अभी गई हुई है, जैसे लाइट आती है, जैसे लाइट आ जाएगी गाड़ी को हम लिफ्ट से उतारेंगे और गाड़ी की ट्रायल लेंगे। तो हमारे मैकेनिक इसको फिटिंग कर देते हैं और टायर लगा के इसको रेडी कर देते हैं। तब तक आई थिंक आपको ये वीडियोस पसंद आ रही होगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही वीडियो के लिए अपने इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो। ओके गाइस गाड़ी हमने स्टार्ट कर ली है कि फिटिंग इसकी हो चुकी थी और इसको वर्कशॉप से बाहर लेके जा रहे हैं ट्रायल के लिए और गाड़ी आपको चेकआउट कराते हैं। बिल्कुल स्मूथ हो चुकी है। लेफ्ट साइड में जो आवाज़ थी वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। पहले काफ़ी आवाज़ आ रही थी लेफ्ट साइड में, जैसे ही रफ रोड पे जा रहे थे ना, मैं आपको अगर वीडियो में सुनाई दी होगी तो वो उस तरीके की आवाज़ थी। लेफ्ट में मैंने दिखाया था, इसका जो आर्म का बुश था वो कटा हुआ था, लेकिन हमने मार्केट से मंगा के उसमें बुश डाल दिया है और कस्टमर की कॉस्ट हमने बचत कर दी है। तो आई थिंक आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसी ही वीडियो के लिए अपने इस चैनल को ऑटोटेक कार वर्ल्ड को सपोर्ट दिखाओ और आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियो मैं पोस्ट करता रहूँगा। थैंक यू गाइज फॉर योर लव एंड सपोर्ट। थैंक यू।